दोस्तों नमस्कार। आज का जो हमारा विषय है वो है खांसी। खांसी अभी दिन गर्म और रात ठंडी हो रही है और इस तरह से होम्योपैथी में अलग अलग दवाइयाँ हैं। कारणों को अगर खोज के दवाई दी जाए तो बहुत ही लाभदायक सिद्ध होती है। अगर खांसी शुरुआती दौर में होती है बिना किसी कारण के या थोड़ी ठंड या गर्म लग जाने की वजह से, तो जेस्टिसिया एडलेट इसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। इसे 6 पोटेंसी में दें, आधे कप पानी में डाल के दिन में 3 से 4 बार, या इसे डायरेक्ट आप ड्रिप पे भी दे सकते हैं। इसके अलावा इसके साथ में जो दवाई दी जाएगी वो है फाइटोलेक्का। फाइटोलेक्का को आप 6 पोटेंसी में ही दिन में 4 से 5 बार दें। इससे काफ़ी हद तक जो है आराम मिलेगा। ठंड के कारण अगर खांसी होती है तो इसमें कोरेलियम रुब्रम बहुत ही अच्छा काम करती है। इसे 30 की पोटेंसी में दिन में 4 बार दें। अगर सूखी खांसी होती है तो आप र्यूमेक्स दे सकते हैं। सूखी खांसी में, ड्राई कफ में र्यूमेक्स दे सकते हैं। इसके साथ में फाइटोलेक्का भी 10 मिनट के बाद में 2 बूंद दे सकते हैं। इसे कम से कम दिन में 4 बार देना चाहिए। तब तक जब अगर स्वर भंग के साथ में खांसी हो तथा ठंडा पानी पीने से कम पड़े तो कॉस्टिकम इसमें बहुत ही लाभ देती है। गर्म पानी पीने से खांसी कम पड़े तो हिपर सल्फर को प्रयोग में लाना चाहिए। हिपर सल्फर 30 दिन में 4 बार इसको यूज़ करना है। बहुत ज़्यादा बात करने के कारण खांसी हो तो इसमें कॉलिनसेनिया 6 पोटेंसी बहुत ही अच्छा काम करती है। 6 से शुरू करें, 12 जाएँ, फिर 30 जाएँ, और उससे भी कम नहीं होता है तो फिर आप 200 जाएँ दिन में 2 बार। या फिर इसके साथ में वाइथिया भी दे सकते हैं। अगर मीजल्स है तो इन्फ्लुएंजा के बाद खांसी हो तो स्ट्रिक्टा दे सकते हैं दिन में 4 बार। 6 पोटेंसी में दिन में 4 बार स्ट्रिक्टा दे सकते हैं। बहुत जल्द खांसी पकड़ ले तथा ठंड लगते ही खांसी हो तो इसमें बेसिलिनम 200 की एक डोज दिन में कम से कम 1 बार देनी चाहिए, और उसके साथ में कैलीमूर और मैकफॉस 30 की पोटेंसी में कम से कम 4 से 5 बार दें। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदे पहुंचाती है। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। जय हिंद, नमस्कार। लॉन्ग लिव होम्योपैथी, लॉन्ग लिव हैनीमैन।